आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन से बोट के ईयरबड्स कनेक्ट हैं और आपके ईयरबड्स में साउंड आवाज़ नहीं आ रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स में ब्लूटूथ आएगा, इस पर क्लिक करिए। आपके ईयरडॉप्स या फिर ईयरबड्स कनेक्ट हैं तो कनेक्टेड आएगा। सामने ये एरो पे क्लिक करिए, अनपेयर पे क्लिक करिए और ये डिस्कनेक्ट करिए। ईयरबड्स के केस को ओपन करिए और दोनों ईयरबड्स को वापस से केस में डाल दीजिए और डालने के बाद ये बॉक्स को बंद करिए। अब अपने फ़ोन में कुछ सेटिंग्स करिए। फ़ोन की सेटिंग में आइए, नीचे आइए, ऐप्स पे क्लिक करिए, ऊपर ये मैनेज ऐप्स पे क्लिक करिए। फ़ोन के सारे ऐप्स आएंगे, नीचे आइए, ब्लूटूथ पे क्लिक करिए, फोर्स स्टॉप करिए, ओके करिए, ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए, ओके करिए। ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा। तो अब बैक आइए, ऊपर ये मोर कनेक्टिविटी ऑप्शंस आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे आइए, रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ पे क्लिक करिए। नीचे रीसेट सेटिंग्स आएगा, इस पे क्लिक करिए। फ़ोन का लॉक स्क्रीन पैटर्न पासवर्ड डालिए। ये करने से कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा, बस वाईफाई मोबाइल डेटा ब्लूटूथ की सेटिंग रीसेट होगी। तो नीचे ही ओके करिए। ओके करने के बाद बैक आइए, फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक करिए, एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करिए, ऊपर ये जनरल विजन हियरिंग आएगा, हियरिंग पे क्लिक करिए। अगर आपका ऑडियो बैलेंस बिल्कुल लेफ्ट में है या फिर बिल्कुल राइट में है तो इसे इस तरीके से सेंटर में लाइए, बिल्कुल बीच में सेट करिए और अब बैक आ जाइए। ईयरबड्स को केस में से निकाल लीजिए, दोनों को एक साथ रखिए इस तरीके से। अब फ़ोन की सेटिंग में ब्लूटूथ पे क्लिक करिए, ब्लूटूथ ऑन करिए। अवेलेबल डिवाइसेस में इन ईयरबड्स का नाम आएगा तो कनेक्ट करने के लिए क्लिक करिए, नीचे पेयर पे क्लिक करिए। तो अब ये पेयरिंग आएगा, कनेक्टेड आएगा। तो अब ये कनेक्ट हो गए हैं और अब चेक करिए, दोनों में से साउंड आएगा। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।